everyone, my name is Premada and welcome to World Student School. In today's session, we are going to start with chapter 2 of class 8, that is microorganisms, friends or foe. So basically, इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं अबाउट दी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आर प्रेजेंट एवरीवेयर दैट इज वी नो ऑलराइट एंड वी आर गोइंग टू डिबेट इट्स मोर लाइक अ डिबेट दिस चैप्टर इज मोर लाइक अ डिबेट कि जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो हैं आर दे एक्चुअली फ्रेंड्स और दे आर फो सो लेट अस नाउ बिगिन विद द चैप्टर ऑलराइट सो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आर टू स्मॉल एंड आर नॉट विजिबल विद द नेकेड आई means कि आप सिर्फ अगर आंख से देखना चाहते हो if you want to find out the microorganisms so you will not be able to look from your eyes because they are so small that you have to look through the microscope right so microorganisms are found in air water and in the bodies of plants and animals तो microorganisms हमें कहाँ मिलते हैं so ये याद रखो बेटा that microorganisms are found almost everywhere right Let's suppose in the air, microorganisms are found in the air or in water and on the bodies of the plants and animals. So this is an image, beta. This is a microscopic image of microorganisms. Microscopic image. Kiski hai? Microorganisms. So somewhat like this, the microorganisms looks. So we have an activity on this topic that is microorganisms. So let us find out what this activity is about. So let us read the procedure first. Now collect some moist oil from the field in a beaker and water to it. हमने क्या करना है? थोड़ा सा moist soil लिया field से, उसको beaker में डाला and then we have to add water in it, right? So after the soil particles have settled down, observe a drop of water from the beaker under the microscope. Now जिसमें आपने soil mix किया है, जिस beaker में आपने soil के साथ पानी mix किया है उसमें से आपने एक ड्रॉप निकालना है एंड देन यू हैव टू लुक अंडर द माइक्रोस्कोप दैट व्हाट यू कैन सी इन इट राइट सो हियर दे आर आस्किंग दैट व्हाट डू यू सी सो लेट अस फाइंड आउट इन आवर ऑब्जर्वेशन दैट वी सी न्यूमरस ऑर्गेनिज्म मूविंग इनसाइड द स्लाइड न्यूमरस बहुत सारे आपको ऑर्गेनिजम्स दिखेंगे स्लाइड में मूव करते हुए सो दिस इज द माइक्रोस्कोपिक image of microorganisms so kuch is tarike ke beta aapko dikhenge microorganisms when you look through the microscope so kuch aise microorganisms dikhe honge unhe so what is the possible explanation for that now soil is a natural harbor of microorganisms theek hai soil mein aapko naturally microorganisms dikhenge kyunki wahan pe present hote hain wo unka habitat hai more like where they live All right. So many organisms live there, as we have discussed. Now it becomes visible when we observe it under the microscope. And आपको सबसे ज़्यादा कब दिखेंगे जब आप उसको microscope के through देखोगे? When you look through the microscope, तब आपको पता लगेगा कि कितने numerous number of microorganisms are there. So above is a sample जो आपने पढ़ा, हमने activity में देखा. तो क्या है बेटा? Above is a sample of soil under a microscope. There are many organisms. Remember that. Many organisms are present in there, not one or two, numerous, millions, thousands, yes? So those with tail swim and those who do not have tails, they are non-motile. It means ki some microorganisms that you will see, kai microorganisms move karenge because they have tail. And microorganisms which have tail are called as motile because they can move. And organisms that do not have tail, jinke paas tail hai hi nahi, which do not have tail, they are considered as non-motile. They are considered as non-motile. It means they do not move. Now we have another activity, activity number 2. And uska procedure dekh lete hain. So hum abhi tak microorganisms ke baare mein hi padh rahe hain. We are studying, we are trying to understand ki microorganisms kaise survive karte hain, where they survive and how do they look, right? So now take a few drops of water from a pond. अब पॉन्ड सभी ने देखा होगा वहां पे वाटर जनरली फ्लोइंग नहीं होता जनरली यू विल फाइंड आउट द स्टैग्नेंट वाटर स्टैंडिंग वाटर व्हेनेवर यू सी द पॉन्ड ऑलराइट सो वहां से हमने कुछ ड्रॉप्स ले लेनी है फ्रॉम द पॉन्ड नाउ स्प्रेड ऑन द ग्लास स्लाइड नाउ यू हैव टू टेक दैट अ ड्रॉप ऑफ वाटर दैट यू हैव टेकन फ्रॉम द पॉन्ड एंड यू हैव टू स्प्रेड इट ऑन द ग्लास स्लाइड एंड ऑब्जर्व थ्रू अ माइक्रोस्कोप
यू हैव टू ऑब्जर्व द सेम इन द माइक्रोस्कोप जैसे हमने पिछले वाले एक्टिविटी में किया. सो व्हाट यू विल सी इन द ऑब्जर्वेशन दैट वी सी न्यूमरस ग्रीन फिलामेंटस ऑर्गेनिजम्स अलोंग विद अदर ऑर्गेनिज्म. पहले तो आपको सिर्फ कुछ ट्रांसपेरेंट से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हमने देखे थे स्लाइड में, राइट? बट जब आप पॉन्ड से लोगे पानी तो वहां पे आपको ग्रीन फिलामेंटस माइक्रो ऑर्गेनिजम्स नजर आएंगे. फिलामेंटस मतलब फिलामेंट्स हो जिनके, लॉन्ग फिलामेंटस, ग्रीन फिलामेंटस ऑर्गेनिजम्स दैट यू विल फाइंड इन द पॉन्ड. समझ में आया? सो क्या है पॉसिबल एक्सप्लेनेशन? पॉन्ड वाटर इज स्टेग्नेंट वाटर. स्टेग्नेंट मीन्स स्टैंडिंग वाटर, कि ये मूव नहीं करता. जैसे रिवर्स फ्लो करती है ना बेटा, पॉन्ड्स तो फ्लो, पॉन्ड्स में जो पानी होता है वो वहीं रहता है, इट डजंट फ्लो. दैट इज व्हाई इट इज कंसिडर्ड एज द स्टेग्नेंट वाटर. ऑलराइट, सो ऑब्वियसली बेटा अगर स्टैंडिंग वाटर है तो इट विल हार्बर मेनी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जस्ट लाइक द सॉइल. तो सिंस इट इज अ स्टैंडिंग वाटर सो यू विल फाइंड वेरियस काइंड ऑफ ऑर्गेनिजम्स दैट लिव और दो सर्वाइव इन द पॉन्ड, राइट? सो जो हम ग्रीन फिलामेंटस ऑर्गेनिज्म की बात कर रहे थे ना बेटा, दे हियर द ग्रीन फिलामेंटस फंजाई स्पायरोगायरा इज कॉमन. क्या नाम है? स्पायरोगायरा. तो आपको कितने फिलामेंटस दिख रहे हैं? लॉन्ग फिलामेंट्स दिख रहे हैं आपको स्ट्रक्चर में. दीज आर स्पायरोगायरा, स्पायरोगायरा. एंड ये कहां ग्रो करते हैं? इन द स्टेग्नेंट वाटर, जहां पे पानी स्टैंडिंग होता है. स्टेग्नेंट वाटर दे ग्रो इन दैट. सो दैट इज वाई, एंड क्योंकि इनका कलर ग्रीन है, that is why if you see under the microscope you will find these green filamentous structures. Got it? Now let us start with the major group of organisms, ki kon kon se aur kitne type ke microorganisms that we know of. So let us study that. So microorganisms are classified into four major groups. Kitne groups mein hote hain? Four major groups mein. Dekh lete hain kon kon se groups hain beta wo. So these naam yaad rakhna apne. आपको मैं बता दूं कि अपने नाम इसको बिल्कुल भी फॉरगेट नहीं करना है, ठीक है? सो सच इज फर्स्ट वन इज द बैक्टीरिया, सेकंड वन फंजाई, थर्ड वन इज द प्रोटोजोआ, एंड फोर्थ वन आर सम एल्गी. कौन सी है? फोर्थ वन आर सम एल्गी, राइट? नाउ दीज आर द इमेजेस फ्रॉम योर एनसीईआरटी व्हिच इज गिवन इन योर एनसीईआरटी दैट यू हैव टू रिमेंबर. यहां पर देख लो, ये एल्गी है, क्लेमाइडोमोनास, दिस इज एन एल्गी, स्पायरोगायरा इज एन एल्गी. उसके अलावा हमने सेकंड टाइप पढ़ी थी प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ में एग्जांपल्स आ गए अमीबा, पैरामिशियम, एंड उसके बाद वी हैव टॉक्ड अबाउट द फंजाई. फंजाई ये है जिसमें आता है ब्रेड मोल्ड, पेनिसिलियम एंड एस्पर्जिलस. दीज एग्जांपल्स आर गिवन इन योर एनसीईआरटी आल्सो. तो ये एग्जांपल्स आपको याद रखने हैं. हमने क्या पढ़ा इसमें? वी हैव स्टडीड अबाउट द एग्जांपल्स ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, फोर टाइप्स ऑफ एग्जांपल्स ऑफ four types of microorganisms. Microorganisms. Are we clear here? Okay. Now, अब आ जाती habitat की where exactly these organisms live. Because we know कि microorganisms हर जगह present होते हैं. But where they actually grow and how do they multiply? How do they survive in certain kind of environments, right? So let us now see that. So microorganisms can be unicellular, for example some algae and protozoa. Unicellular ka matlab kya hota hai beta? Unicellular means single celled. Aise organisms jinme sirf ek hi cell hota hai, that microorganisms are called as unicellular. And usme example aata hai beta, aapka algae example aata hai. You have an example algae and second one is the protozoa. All right? Now second point, let us now come to the second point. So microorganisms can be multicellular. Abhi aapne dekh liya tha unicellular, now you find out that organisms kaise ho sakte hain, they can be multicellular as well. Multicellular matlab many cells, aise organisms jisme bahut sare cells present hote hain, for example algae and fungi. Acha some, अब आप देख रहे होंगे कि वहां पे भी आपको एल्गी एग्जांपल्स मिले हैं एंड यहाँ पे भी आपको एल्गी एग्जांपल मिला है. बट डू नॉट गेट कंफ्यूज्ड, क्योंकि यहाँ पे आपने सम एल्गी लिखा है. फर्स्ट पॉइंट में वी हैव रिटन सम एल्गी, राइट? इट मींस नॉट ऑल द एल्गीज हैव यूनिसेल्युलर स्ट्रक्चर्स, बट मोस्ट ऑफ द एल्गीज डू दे हैव मेनी सेल्स और दे आर कंसिडर्ड एज द मल्टीसेल्युलर ऑर्गेनिजम्स, राइट? नाउ दे कैन लिव इन ऑल काइंड्स ऑफ एनवायरमेंट्स. अब ये देख लो,
ये आपको मेंशन जरूर करना है कि जब आपको हैबिटेट पूछा जाएगा तो आप ये बोलोगे कि दे लिव इन ऑल काइंड्स ऑफ एनवायरमेंट्स, ठीक है, रेंजिंग फ्रॉम आइस कोल्ड क्लाइमेट, ये बहुत ज्यादा ठंडा टेम्परेचर होगा तो भी वहां पे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स मिलेंगे बट डिफरेंट टाइप्स के, टू हॉट स्प्रिंग, जो बहुत गर्म इलाका होगा, हॉट स्प्रिंग्स देखा ना जिसमें गर्म पानी होता है नेचुरली, वहां भी आपको मिलेंगे. उसके अलावा यू विल फाइंड देम इन द डेजर्ट्स एंड मार्शी लैंड्स एज वेल. सो दे आर ऑल्सो फाउंड इन बॉडीज ऑफ एनिमल्स, बॉडी एनिमल्स के बॉडी के अंदर भी आपको ऑर्गेनिजम्स मिलेंगे. तो अगर आपको ऐसा क्वेश्चन आता है कि ऑर्गेनिजम्स कहाँ रहते हैं, तो यू कैन डिस्क्राइब कि दे कैन लिव इन द आइस कोल्ड क्लाइमेट एज वेल, दे आर फाउंड इन हॉट स्प्रिंग्स, दे आर फाउंड इन डेजर्ट्स और मार्शी लैंड्स, राइट. सो ऑल दीज एग्जाम्पल्स यू हैव टू राइट. Now let us start with the next topic, that is microorganisms and us. So, microorganisms play an important role in our lives. We will find out how. Some are beneficial and some can be harmful. So, इस इमेज में आप देख रहे हो कि ये beneficial images आपको दिखाई हुई हैं. यहाँ पे microorganisms beneficial हैं because they are present in the root and they are fixing some nitrogen. That we will study later on. And यहाँ पे हार्मफुल है बिकॉज आप देख रहे हो कि जर्म्स लगे हुए हैं हाथों में, एंड इससे अगर आप खाना खा लेते हो और इफ दीज माइक्रो ऑर्गेनिज्म जर्म्स गो इनटू योर माउथ देन दे मेक कॉज सम डिजीज. सो यस, लेट अस फर्स्ट टॉक अबाउट द फ्रेंडली माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, क्योंकि कई ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो हमारी हेल्प भी करते हैं, दे आर फ्रेंड्स विद अस. हाउ, लेट अस फाइंड आउट. सो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आर यूज्ड फॉर वेरियस पर्पसेस लाइक प्रेपरेशन ऑफ कर्ड. जो हम दही खाते हैं ना, वो दही आपको पता है कहां से बनता है? दैट दही, दैट कर्ड इज प्रिपेयर्ड विद द एक्शन ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, एंड द ब्रेड दैट यू ईट, इसमें भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का हाथ होता है, एंड द केक दैट यू ईट, ऑल दीज आइटम्स दैट वी ईट ऑन अ डेली बेसिस आर प्रिपेयर्ड विद द हेल्प ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स. दैट इज वाई इस केस में वी से दैट दीज माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आर फ्रेंड्स विद अस. दीज आर द फ्रेंडली माइक्रो ऑर्गेनिजम्स दैट वी आर टॉकिंग अबाउट, ओके. And they are also used for cleaning the environment. Clean करते हैं environment. कैसे करते हैं? For example, organic wastes. जैसे vegetable हो गया, vegetable peels हो गई. जब हम vegetable काटते हैं तो कुछ आपको waste वहां पे दिखता है ना, आपको नजर आता है कि वो बच गया है. तो आपने उन vegetable peels को ले लिया. उसके अलावा remains of animals feces, remains of animals feces etc. जो animals dead हैं. And the feces of animals, cow ho gaya, and any other feces, are broken down into harmless. Ye baat yaad rakho. These are broken down into harmless and usable substance by bacteria. So it means vegetable ki jo peel hai, that is also broken down. Remains of animals, the dead animals we are talking about, and their feces. To un sab ko kaun break down karta hai? Bacteria break down karta hai into harmless substance. All right? And apart from that, they are also used in preparation of medicines. बहुत medicines बनाने के काम आते हैं microorganisms, and they also increase the soil fertility. So होगा कैसे कि जब plants और animals they will be dead and they will obviously they will be found in the soil. तो soil में जो friendly bacteria हैं they will decompose them and उनके जितने भी nutrients उसमें present होंगे plants and animals they will get mixed with the soil and hence the soil fertility will increase. Now let us first find कि making of curd and bread होता कैसे है, because it is done by the friendly microorganisms. All right? So know that curd contains several organisms. Curd में बहुत तरीके के organisms होते हैं. उसका example क्या है? Lactobacillus important है. This name is important क्योंकि आपको curd making bacteria में अगर नाम आएगा या microorganisms में आपको नाम आएगा तो आपको पता होना चाहिए that the microorganisms that helps in the preparation of curd is called as lactobacillus, right? So for example, lactobacillus promotes the formation of curd. Lactobacillus की वजह से ही curd जो है वो curd बनता है, right? Because it multiplies in milk and converts it into the curd. तो होता क्या है? Let's suppose lactobacillus है ये. Lactobacillus. Now it will keep on multiply. Multiply होता चला जा रहा है किसमें? Inside the milk. And it will eventually convert milk into curd. All right? समझ में आ गया? तो आप ये image देख लो बेटा.
इस आप जो बोल दिख रही है आपको, जो आपको बोल दिख रहा है कर्ड का, तो इसमें क्या है, इसके अंदर बहुत सारे लैक्टोबैसिलस प्रेजेंट है। लुक एट द इमेज, एंड यही आपको देखो यहां पे भी दिख रहा है, लैक्टोबैसिलस एसिडोफिलस। आपको एसिडोफिलस याद करने की जरूरत नहीं है, आपके सिलेबस में सिर्फ नाम है लैक्टोबैसिलस, दैट यू हैव टू रिमेम्बर। तो आपको दिख रहा होगा कि कितने लैक्टोबैसिलस इवन छोटे से ड्रॉप ऑफ कर्ड में प्रेजेंट होते हैं, थाउजेंड्स ऑफ लैक्टोबैसिलस आर प्रेजेंट, राइट। सो बैक्टीरिया आर ऑल्सो इन्वॉल्व इन द मेकिंग ऑफ चीज, नॉट ओनली कर्ड बट चीज बनाने में, दे आर ऑल दे ऑल्सो हेल्प इन दी प्रोडक्शन ऑफ पिकल्स एंड अनदर फूड आइटम्स। सो एक इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की हेल्प से बनता है, दैट इज रवा, जिसकी आप सूजी इडली बनाते हो, एंड भटूराज, एंड इज कर्ड। तो क्या है एंड कर्ड है ये? रवा सूजी इडली खाते हैं, भटूरा खाते हैं, एंड कर्ड, ठीक है। बैक्टीरिया एंड यीस्ट आर ऑल्सो हेल्पफुल फॉर फर्मेंटेशन ऑफ राइस इडलीज एंड डोसा बैटर। तो हम फर्मेंट करवाते हैं, इसका मतलब कि जब आप खुला छोड़ देते हो उसको पर्टिकुलर टेम्परेचर पे, आप इसको फ्रिज में नहीं रखते हो, आप बाहर ही रखते हो, तो पर्टिकुलर टेम्परेचर पे आप जब इसको छोड़ देते हो तो दीज बैक्टीरिया मल्टीप्लाई एंड दे परफॉर्म फर्मेंटेशन। इट इज अ काइंड ऑफ अ प्रोसेस जिसमें आपके सर्टेन फूड आइटम्स रिलीज होते हैं एंड आपके सर्टेन फूड आइटम्स आर प्रोड्यूस्ड, फॉर एग्जाम्पल राइस इडलीज एंड डोसा बैटर, ठीक है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल आप देखो, इमेजेस देखो, यहाँ नीचे जो आपको दी हुई है, दिस इज द इमेज ऑफ चीज, ठीक है। इसमें यू विल फाइंड बटर एज वेल, एंड दिस इज एन इमेज ऑफ इडली। ये इडली ऐसी दिखती है, एंड दीज आर प्रोड्यूस्ड विद बाय द एक्शन ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, ऑलराइट। नाउ उसी के बेसिस पे वी हैव एन एक्टिविटी बेटा, एक्टिविटी 2.3, वेरी इंपॉर्टेंट एक्टिविटी, तो इसलिए ध्यान देना है इस एक्टिविटी पे, ऑलराइट। सो लेट अस नाउ स्टडी अबाउट द प्रोसीजर्स, प्रोसीजर पढ़ ले पहले। नाउ टेक 1.5 kg फ्लोर, आटा और मैदा, एंड एड सम शुगर एंड मिक्स विद वार्म वाटर। 1/2 kg आपने फ्लोर ले लिया, आटा ले लिया, चाहे आप आटा ले लो चाहे आप मैदा ले लो, एंड देन यू हैव टू एड सम अमाउंट ऑफ शुगर इन इट एंड मिक्स इट विद द वार्म वाटर, ऑलराइट। नाउ एड अ स्मॉल अमाउंट ऑफ यीस्ट पाउडर, उसके अंदर आपने क्या डाल दिया है, यीस्ट पाउडर। ये नाम याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट मैंने लिख दिया है, स्मॉल अमाउंट ऑफ यीस्ट पाउडर एंड नीड टू मेक अ सॉफ्ट डो। फिर आपने उसको गूंदना है, नीडिंग का मतलब गूंदना होता है, दैट यू आर नीडिंग द डो, फिर आपका एक आटा बन जाता है, डो बन जाता है ना। सो व्हाट डू यू ऑब्जर्व आफ्टर 2 आवर्स, 2 घंटे बाद आपको क्या दिखता है, डू यू फाइंड द डो राइजिंग। जब आपने डो बना लिया, ये फॉर एग्जाम्पल ये इमेज देखो, आप इमेज पे आओ। सो इस इमेज में आपको क्या दिख रहा है, यहां पे आपने मैदा में यीस्ट पाउडर डाला है, मैदा में यीस्ट पाउडर डाला एंड इसको आपने 2 आवर्स के लिए छोड़ दिया, फॉर 2 आवर्स। फिर उन्होंने पूछा है क्या आपको डो राइज करता हुआ नजर आ रहा है, क्या आपको फूलता हुआ नजर आ रहा है डो। सो ऑब्जर्वेशन आर ऑब्जर्वेशन टेल्स दैट देयर विल बी राइज इन द वॉल्यूम ऑफ डो ऑफ आटा और मैदा आफ्टर 2 आवर्स, एज वी हैव सीन इन द इमेज, कि जो डो है आटा है वो राइज करेगा आफ्टर 2 आवर्स। एंड वाई डज इट हैपेंस, सो यीस्ट रिप्रोड्यूसेस रैपिडली एंड प्रोड्यूसेस कार्बन डाइऑक्साइड। तो यीस्ट यहां पे क्या है, यीस्ट इज एन माइक्रो ऑर्गेनिज्म, इट इज एन माइक्रो ऑर्गेनिज्म दैट डिवाइड रैपिडली इनसाइड द डो। जैसे आपने यीस्ट पाउडर इसमें मिक्स किया मैदे में ना, उसको छोड़ दिया, फिर यीस्ट विल कीप ऑन मल्टीप्लाइंग, इट विल कीप ऑन मल्टीप्लाइंग। माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इतने छोटे होते हैं ना कि इनकी लाइफ साइकिल बहुत कम होती है। अगर आप सोचो कि इतनी जल्दी कैसे मल्टीप्लाई कर देंगे वो 2 घंटे में, तो अंडरस्टैंड दैट कि जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो छोटे छोटे, चाहे आप बैक्टीरिया की बात करो चाहे वायरसेस की, तो उनका लाइफ साइकिल इतना छोटा होता है कि दे कैन ईजिली मल्टीप्लाई एंड कितने कितने ही थाउजेंड्स ऑर्गेनिजम्स में दे कैन मल्टीप्लाई। तो उनके लिए 2 घंटे तो बहुत ज्यादा है टू मल्टीप्लाई, एंड वो इतना मल्टीप्लाई करते हैं बाय सर्टेन रिएक्शन दे प्रोड्यूस कार्बन डाइऑक्साइड गैस। सो दैट इज द रीजन जो डो है दैट इज राइजिंग। सो क्या होता है, बबल्स ऑफ द गैस फिल इन द डो। तो जो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रहा है, प्रोड्यूस हो रहा है, उसकी वजह से ही जो डो है वो राइज करता है, राइट, एंड इंक्रीज इट्स वॉल्यूम। नाउ दिस इज द बेसिस ऑफ द यूज ऑफ यीस्ट इन बेकिंग इंडस्ट्री
एंड मेकिंग ब्रेड्स। इसी वजह से इसी प्रोसेस के थ्रू यीस्ट पाउडर डाल के बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज में भी ब्रेड्स बनाए जाते हैं, पेस्ट्रीज बनाई जाती हैं, केक्स बनाए जाते हैं। समझ आ गया सभी को? सो नाउ लेट अस मूव फॉरवर्ड। कमर्शियल यूज ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की कमर्शियली इंडस्ट्री मार्केट बेसिस पे कैसे हम यूज करते हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को। सो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आर यूज्ड फॉर द लार्ज स्केल प्रोडक्शन ऑफ एल्कोहल, वाइन एंड एसिटिक एसिड दैट इज कॉल्ड एज विनेगर। एल्कोहल आपको पता है कितना यूज होता है, वाइन कितनी यूज होती है, राइट? पीपल बाय इट। एंड एसिटिक एसिड विनेगर इज यूज्ड इन द फूड इंडस्ट्री। सो ये सारी चीजें आपको फूड इंडस्ट्री में मिलेंगी एंड पीपल बाय इट ऑन अ लार्ज स्केल, दैट इज वाई इट इज यूज्ड कमर्शियली, मार्केट बेस्ड होती है, दैट इज वाई। ऑल राइट, सो यीस्ट इज यूज फॉर कमर्शियल प्रोडक्शन ऑफ एल्कोहल एंड वाइन। ये समझ में आ गया? जो यीस्ट है माइक्रो ऑर्गेनिज्म, इट इज अ माइक्रो ऑर्गेनिज्म, आई एम टेलिंग यू टाइम एंड अगेन, और ये आपको याद रखना है, इट इज अ वेरी टाइनी माइक्रो ऑर्गेनिज्म दैट इज हेल्प इन द बेकिंग इंडस्ट्री। आपको ये क्वेश्चन आ सकता है कि केक बनाने के लिए, ब्रेड बनाने के लिए कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म यूज होता है, तो आपको पता होना चाहिए दैट इट इज अ यीस्ट विच इज यूज हियर। ठीक है, तो यीस्ट और किस में यूज होता है, किसकी प्रोडक्शन में? इट इज ऑल्सो यूज इन द प्रोडक्शन ऑफ एल्कोहल एंड वाइन। सो यीस्ट आता कहाँ है बेटा? यीस्ट इज ग्रोन ऑन नेचुरल शुगर्स। ये यीस्ट अपने आप ग्रो कर जाता है नेचुरल शुगर्स में, विच इज प्रेजेंट इन द ग्रेन लाइक बार्ले, वीट, राइस, क्रश्ड फ्रूट एंड जूसेस। इन जगह पे जहां जहां शुगर्स आपको मिल रहे हैं, शुगर के कंटेंट, वहां वहां आपको बड़े आराम से क्या मिल जाएंगे, यीस्ट मिल जाएंगे। ठीक है, अब इमेज देख लो बेटा। इमेज में ये क्या है, ये है यीस्ट, एंड यीस्ट किसकी प्रोडक्शन में यूज हो रहा है, वाइन की प्रोडक्शन में यूज हो रहा है, तो वाइन में भी आपको मल्टीप्लाइड यीस्ट नजर आएगा। ऑलराइट, नाउ वी हैव एन अनदर एक्टिविटी दैट इज रिलेटेड टू दिस टॉपिक, सो लेट अस फाइंड आउट विद व्हाट दिस एक्टिविटी सेज। टेक अ 500 ml बीकर, 500 ml का बीकर ले लिया एंड फिल अप टू 3/4 विद वॉटर, 3/4 उसका जो है अमाउंट आपने पानी से भर देना है। Now dissolve 2-3 teaspoons of sugar in it. ठीक है, आपने क्या किया अभी तक, हमने एक बीकर लिया है, कितने ml का, 500 ml का, we have taken beaker of 500 ml. Now we have to fill it with the 3/4 water and then we have to add 2-3 spoons of sugar. Are we clear till here? All right. Now add half a spoon of yeast powder also. इसमें हमने और क्या ऐड कर दिया, इसमें हमने yeast powder भी ऐड कर दिया है। We have added yeast powder also to the sugar solution. Now keep it covered in a warm place for 4-5 hours. कितने घंटे रखना है इसको हमें, जो हमने इतना प्रिपेयर किया है इसको हमने 4-5 hours तक रखना है, 4-5 hours. Now smell the solution. Can you get a smell? अब आपने 4-5 घंटे रखा है सॉल्यूशन को प्रिपेयर करने के बाद, जिसमें आपने यीस्ट पाउडर भी डाला है, शुगर भी डाला है। नाउ आफ्टर सम टाइम, आफ्टर 4-5 hours, जस्ट ट्राई टू स्मेल द सॉल्यूशन इफ यू कैन स्मेल एनीथिंग। तो ऑब्जर्वेशन में क्या मिलेगा? यस, अ कैरेक्टरिस्टिक स्मेल कम्स आउट। आपको कोई तो स्मेल आएगा, फील होगा। एंड इसका कंक्लूजन क्या है? दिस इज अ स्मेल ऑफ एल्कोहल एंड शुगर हैज बीन कन्वर्टेड इन एल्कोहल बाय यीस्ट। क्यों? क्योंकि पहले तो शुगर था, आपने सॉल्यूशन में तो शुगर डाला है ना, लेकिन साथ में आपने क्या डाल दिया, यीस्ट पाउडर डाल दिया। तो यीस्ट क्या करता है बेटा, यीस्ट माइक्रो ऑर्गेनिज्म ये शुगर को कन्वर्ट कर देता है अल्कोहल में, एंड दैट इज द रीजन जब आप 4-5 घंटे बाद उसको स्मेल करोगे तो यू विल फील, और यू विल इट विल स्मेल लाइक एन अल्कोहल। ऑलराइट, सो बेटा दिस प्रोसेस ऑफ कन्वर्जन ऑफ शुगर इनटू अल्कोहल, जब आप शुगर को अल्कोहल में कन्वर्ट करते हो तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, दिस प्रोसेस इज कॉल्ड एज फर्मेंटेशन, इट इज कॉल्ड एज फर्मेंटेशन। ये काफी इंपॉर्टेंट है, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन, और ये आपको पता होनी चाहिए कि शुगर से जब अल्कोहल बनता है तो दैट इज कॉल्ड एज फर्मेंटेशन। दिस इज द अल्कोहल, दिस इज द इमेज ऑफ अल्कोहल व्हिच इज फॉर्म्ड बाय द प्रोसेस ऑफ फर्मेंटेशन। ऑलराइट, so yes, this was all about this lecture today, and jo remaining topics hai that we will cover in the next lectures. Till then, keep studying, keep spreading the knowledge and keep learning. Thank you.